अ वेरी गुड इवनिंग टू ऑल फ्रेंड्स. समय हो गया है बिल्कुल डेट विद द स्टेट का और मैं हूँ ज्योति मलिक आप सबके साथ बिल्कुल आपके फेवरेट शो डेट विद द स्टेट में, जिसमें हम किसी एक स्टेट के बारे में बात करेंगे. जी हाँ फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है और बहुत से त्योहारों का सीजन है तो आप सबको अभी दशहरा निकला है, उससे पहले नवरात्रे निकले थे, अब सैटरडे को करवा चौथ है और दिवाली आएगी, बहुत से त्योहार आने वाले हैं तो आप सबको बहुत बहुत मुबारकबाद. एंजॉय कीजिए और साथ ही में रेडियो उड़ान को सुनते रहिए. जी बिल्कुल. तो आज मैं एक और स्टेट के साथ आप सबके सामने हाजिर हुई हूँ रेडियो उड़ान पर, तो आप भी तैयार हो जाइए. अब पत्ते खोल देती हूँ, ज्यादा इंतजार करवाने की जरूरत नहीं है. तो फ्रेंड्स, आज मैं जिस स्टेट के बारे में बात करने वाली हूँ, साउथ इंडिया में है, हमें वो स्टेट मिलेगी और 29वीं स्टेट है. मेरे ख्याल से आप सब जान चुके होंगे 29वीं स्टेट अभी हाल ही में बनी स्टेट है. 2 जून 2014 को ये एस्टेब्लिश हुई थी, नन अदर देन तेलंगाना. तेलंगाना का नाम लेते ही फ्रेंड्स मुझे हमारे लिसनर्स की कॉल्स आनी शुरू हो गई हैं. तो तेलंगाना के बारे में हम बात करेंगे आज के इस पूरे शो में. तो अगर आपके पास कोई भी इन्फॉर्मेशन है, आप हमारी स्काइप आईडी पर कॉल करके या चैट करके हमसे बात कर सकते हैं. हमारे साथ एक लिसनर कॉल पर जुड़ गए हैं, मैं उनसे आपको बात करवाना चाहूंगी. जी स्वागत है सर. हेलो हेलो. जी जी मैम, आप कॉल पर रहिए. हेलो. हाँ आ रही है. जी मैम, मेरा नाम ज्योति है और हम इस शो में डेट विद द स्टेट, जिसका नाम है, हम तेलंगाना के बारे में बात कर रहे हैं. आप है? अपने बारे में कुछ बताइए. हाँ, मेरा नाम भी ज्योति है. ओके दैट्स ग्रेट. तो आई एम कॉलिंग फ्रॉम हैदराबाद. ओके सो वेलकम इन द शो डेट विद द स्टेट. थैंक यू सो मच. आज क्या स्पेशल है आपके पास तेलंगाना के बारे में? अभी बना स्टेट है, अभी मैंने इन्फॉर्मेशन शेयर करना शुरू ही किया था तो शुरू में आप ने यहाँ पर कॉल की है तो अब आपसे शुरुआत करते हैं इस शो की. कुछ बताइए, क्या बताना चाहेंगे आप? एक्चुअली तेलंगाना एंड आंध्रा द लैंग्वेज इज सेम. I'm not comfortable with Hindi. I can speak in English. Yeah, no problem. You can continue in English as well. Yeah. So, language is same, but few traditions and customs are different. Yeah. Here in Telangana, Dasara is a famous festival. Dasara, okay. Dasara is a famous festival. On Dasara, we distribute one leaf will be there. Jemmiyaku, bolte hai. Okay. We'll distribute that leaf to all the relatives and friends. Okay, recently you have distributed and tasted. Yeah, not tasted, just we should give it and we should take blessings of elders. Okay. That is the thing. And I think you might be knowing Ugadi festival. Yeah. Actually, last in Andhra Pradesh, we have talked about. Yeah. In that Ugadi, generally people will make one chutney, one pickle. That will be of all five ingredients. Okay. So that in Telangana state specially we will make it in pot. Okay. So generally everyone will make in a vessel or something. Okay. We will make in a pot. It represents it, that pot should be fully filled. It represents that house will be fully filled with happiness. Happiness. Okay. That is it is compared with that. Yeah, it symbolizes. It is compared with that. And recently, Batkamma festival, it is being popularized in Telangana. It is a ladies' festival actually. Okay, when it is celebrated? In Dasara time only. Okay.
Dasara time only we'll celebrate. It is a ladies festival. We will keep the goddess and we will decorate the goddess and we will clap and we will enjoy it. Okay. So, okay, you tell me, you're talking about that festivals. Karwa Chauth is celebrated in Telangana. If you have heard, yeah. Karwa Chauth. It is full day fast. It will be celebrated on Saturday. This Saturday, coming Saturday. No. Okay, it is not there. I think it is in North India, this festival is... This is celebrated. I have seen in movies and all. Yeah. Here, Kartika Purnami will come in the next month. Okay. So, on that day, we will do fasting and all. Okay. So, now, would you like to share something about marriages? Like customs, traditions, something special? Something special. Before the marriage, we will have bride and bridegroom's thing. Definitely. But in Telangana, the marriages will be celebrated. Nowadays, the marriages are being done for 1 day or 1.5 days, right? But in Telangana, it will be celebrated for 4 to 5 days. Okay, one week busy. Yeah, 1 week busy. The whole customs and traditions will follow. Okay. We'll not miss anything. That okay. I'm sure. Can you share something about customs? About marriage? Yeah. Like ladies sangeet or something or after wedding or something. After wedding, reception will be there. Sangeet, it is not being done here till now. In few places it is there. Okay. In few places it is there. Okay. So anything special? Because can you share something about dresses? Dresses will be sari itself. Hello. Yeah. Sari itself. It will be pattu type. Okay. Big border sarees. Big border saree. Okay. Big border sarees. That's great. So many listeners are listening. Khushi Negi, she is replying. Nice show. Thank you so much. And thank you, sir. Bala Nagendran, he is saying, how many marriages are allowed? How many? Okay. How many? Marriages are allowed, he is asking. What? What is the question? How many marriages are allowed? Yeah. I think it's for fun only. everybody knows. Legally one. Yeah, legally one. Definitely. Okay. So, anything special would you like to share about Telangana today? Anything more? Yeah. That's it, Jyoti. Okay. If you will remember, you chat me. Yeah, sure. That's fine. Sure. Okay. So, do you like singing? Yeah, I'm a singer. So, that's great. Now I've got you. Okay. So, let's listen a beautiful song in Telugu. But I don't know Hindi at all. No. I'll not ask you to sing in Hindi. You have to sing Telugu song. Telugu song? Yeah. Okay. Kammani ee prema lekhale rasindi hrudayame priyatama neeva chata kusalama neeni chata kusalame uhalanni paatale kanna totalo తొలి కలల కవితలే కలల పాటలు ఓహో కమ్మని ఈ ప్రేమ లేఖనే రాసింది హృదయమే ప్రియతమా నీ వచట కుశలమా నేను చట కుశలమే. That's great. बहुत बढ़िया. बहुत बढ़िया. और ये गीत क्या था? थोड़ा, can you explain something? A bit.
Can you explain a bit about this song? About the song, the girl is singing for a boy that she's writing a love letter in her dream. Okay. She's explaining her dream in the song. She's explaining, huh? Okay. I can't explain you in words. She's telling what how much love she is making. Yeah. Okay. That's great. So you're a singer and you can speak Telugu well. So can you say keep listening Radio Udaan and you are listening Date with the State on Radio Udaan in Telugu, so that listeners can understand how the beautiful language it is. Vintu unandi Radio Udaan santoshanga. Okay. Thank you so much. Thank you, Jyoti. Yeah, thank you so much for joining and keep coming. Yeah, sure. Okay, and keep listening. Okay, thank you so much. Bye-bye. जी हाँ फ्रेंड्स, ये थी ज्योति जी, हैदराबाद से हमें लाइव जॉइन कर रही थी डेट विद द स्टेट में, और तेलंगाना के बारे में इन्होंने, फेस्टिवल्स के बारे में काफी इन्फॉर्मेशन दी और भी बहुत कुछ इन्होंने हमारे साथ शेयर किया और एक मीठा सा गीत भी सुनाया इन्होंने हमें. तो फ्रेंड्स, अब मैं भी चाहती हूँ एक गीत आपको सुनाना, मेरी आवाज में नहीं, खैर मुझे तेलुगु नहीं आती. मेरे पास एक गीत है, बहुत ही मेलोडियस गीत है, जब मैंने इसे सुना मुझे बहुत अच्छा लगा. तो आप ही से इंजॉय कीजिए इस ब्यूटीफुल म्यूजिकल ब्रेक के बाद, तेलुगु गीत के बाद मैं वापस आती हूँ और लिसनर्स के साथ, और हम बातचीत कर रहे हैं आज तेलंगाना के बारे में, और मैं इन्फॉर्मेशन भी आपसे शेयर करूंगी. तो आप कहीं भी जाइएगा नहीं, वहां के सेंसेस, डिस्ट्रिक्ट्स और भी बहुत कुछ जो भी मैं हमेशा लेकर आती हूँ. तो सुनते रहिए रेडियो उड़ान एंड डेट विद द स्टेट. I'm just come. చీనంబరి వెతను తీర్చు మా దేవేరే, వేదమంటి మా గోదారి, శబరి కలిసిన గోదారి, రామచరితకే పూదారి. ఏసై చాపచోర్సై నవబార్సై వాలుగా, చుక్కానే చూపుగా, బ్రతుకు తెరువు ఎదురీతేగా. ఉప్పొంగిరి గోదావరి, ఊగిందిరి చేలుబడి, భూదారిలో నీలాంబరి, మాసీమ చేచినాంబరి. हम बात कर रहे हैं डेट विद द स्टेट में, तेलंगाना के बारे में. तो आप भी इस शो में हमें ज्वाइन कर सकते हैं. ప్రభు తాను కాగా, ఉప్పొంగిరి గోదావరి, ఊగిందిలే చేదోవరి, భూద
దారిలో నీలాంబరి మా సీమకి చీనాంబరి కుంకం బొట్టు దిద్ది మిరప ఎరుపు లంకానాథుడింకా ఆగనంటూ పండు కొరుకు చూసే చూపు ఏం చెప్పు. वेलकम बैक फ्रेंड्स, आप सुन रहे हैं रेडियो उड़ान और आज हम बात कर रहे हैं तेलंगाना के बारे में. तो एक और लिसनर मेरे साथ कॉल पर आ चुके हैं. वेलकम सर, वेलकम टू डेट विद द स्टेट. या थैंक यू वेरी मच, दिस इज श्रीकांत हियर, आई एम फ्रॉम हैदराबाद. ओके सर, वेलकम. एंड टुडे एज यू नो वी आर टॉकिंग अबाउट तेलंगाना. सो डू यू हैव एनीथिंग टू शेयर अबाउट योर स्टेट? Yeah, the state is embodiment of rich culture, and it's a place for what you call many plays of interest, and yeah. It's a struggle from last 40 years or so, say from 1969, yeah, and a movement which was running up to 2014. Yeah. The state got recently declared on 2nd of June. Okay. So, can you share something about its tourism? The tourism, I feel like Hyderabad is an important place for tourism. The thing is, we have a Golconda fort, which was built between 12th and 16th century. And okay. Charminar, which is built in 1592. Yeah, heard a lot about Charminar. And it was mainly it is constructed as a symbol of plague victims at that period. And it's a rich moving away from Hyderabad, I feel there is rich Kakatiya culture from Warangal, which is one of the most important city of Telangana state. And I feel in Warangal, the Thousand Pillar Temple, is a hallmark of the history. And one thousand... more thing is Ramappa Temple, which is a rich Kakatiya culture embodiment. And there are some very good waterfalls in the state, in the Adilabad district, Kuntala Waterfall. Okay. And there are many rich temples, wonderful temples, I can say, Basra, the Saraswati Temple, and Warangal also, the Saraswati Temple. Okay. Which are the symbol of architecture, and I feel there are many more temples also to be visited, the Great Ram Temple at Bhadrachalam, and okay. I feel there are many places of tourism, villages containing what you call check dams and all those things, and okay. The Great Nagarjan Sagar Dam, which was a symbol of architecture. Okay. And okay, if you discuss, the thing is, there are many tourism spots mm-hmm. in and around Hyderabad which are worth watching. Okay. Oh, that's mm. great. So, okay, can you talk about something about its dance and culture, songs and dance? Speaking about culture, as one of our previous speaker also spoke about yeah. this, and yeah. there are two main festivals. One is Bonalu and other is Batkamma. Okay. And Bonal festival, there will be a pot and food will be cooked inside the pot, and the pot will be decorated with turmeric and kumkum and all those things. Okay. And the thing is, the food will be cooked inside the pot, pouring some water, and the entire pot will be carried to a temple, and the rituals are offered, to the Mahankali temples and all those things, and rituals are offered to the various goddesses, we call here as Grama Devatas. Okay. There are different names by which these are called, Illamma, Pochamma, etc.
So there are different goddesses. So depending on the village, like they will be praying different goddesses and all those things. That's about that particular thing. And it starts at I think it starts at Golconda Fort, and it will be celebrated on different days actually. In one area it will be celebrated on one Sunday, suppose, and next Sunday it will be celebrated in some other part of the state. Okay. And the second festival which we regard most important is Batkamma festival, wherein a cone-like floral arrangement is made. Okay. And the thing is it is organized. I can't describe the exact shape. The thing is it's a cone, it's circular at the bottom. It will be extending to the top, and it's a cone-like structure. Yeah, cone-like. Okay. Yeah, cone-like structure. That's great. And it will be decorated with different kinds of flowers. What is behind saying of these flowers is, they won't be using a costly flower or they won't be using a very cheapest flower. So okay. We call it by different names, Sangadi and all those things. And different flowers are being arranged. Okay. And it will be decorated colorfully. And people will be joining hands and revolving around to that what you call Batkamma. And they will be clapping, singing folklore songs about Batkamma. Okay. And they regard it as a devotee. They will be devotees, and they will be praying to a goddess. Actually, this festival is mainly celebrated just for the family well-being. The thing is a sister praying towards the well-being of their brothers or something that way. Okay. So when this festival is celebrated? This festival is celebrated during the Navratri period, just before Navratri days were started, on the day of Amavasya, it will start, and it will extend to the 9 days of Navratri and will conclude on the 9th day. And on 9 days, different idols were prepared with the flowers, and different songs were being sung by different persons. And there won't be any gap for religion or something like high class or lower middle class or something. Everyone will be joining, irrespective of the religion, irrespective of the caste and everything that way. Okay. So, now I'd like to ask something about your dishes in Telangana. What is famous? Dishes, yeah. The thing is in Hyderabad, the staple food used to be jawar rotis and sajja rotis, etc. The earlier day food. And it progressed from there as water used to be very less in these areas. So we used to concentrate on certain dry crops. So because of the dry crops, the thing is the food used to be because of the poverty or something that way, the food used to be jawar rotis and all those things. And as soon as different dams were constructed and water is abundant, people shifted to a different kind of food, and the general food, I mean to say. And one of the most important thing which we need to emphasize from Hyderabad dishes is haleem, which will be prepared during the Ramzan season. Made out of mutton, and haris, which is made out of chicken. It's paste of mutton, which is famous across the world. It will be exported across the world mainly to major Muslim countries and across the country also. And it's one of the most popular dish in Ramzan season. And different types of khees which are prepared here. And most importantly, the yummy Hyderabadi biryani. I can say traveling across India, the thing is this is the best biryani which one can taste in what you call the major restaurants of the Hyderabad state. Okay, that's great. So anything special you would like to share which I haven't covered? The thing is, apart from these two festivals, we have a fair, we call it as Samakka Saraka Jatra, which will be celebrated 90 kilometers approximately away from Warangal, and it will be celebrated in the month of January. The thing is every 2 years. Okay, people across the country, around 2 crore people will be visiting this fair actually. Okay. So it's a ritual which is offered to two different goddesses. Okay. And it's one of the most celebrated festival.
apart from festivals which I need to share, the rich culture of the people, the different language which can be distinguished from different parts of the country, and okay. What else? Oh, that's great. So thank you so much for sharing such a information, such a important information with us, and thanks for joining. Thank you. Yeah, thank you so much. Yeah, bye. Now friends, ये थे श्रीकांत जी जो कि तेलंगाना से हमसे बात कर रहे थे और इन्होंने काफी इन्फॉर्मेशन हमारे साथ शेयर की और साथ ही में मैं हमारे और भी लिसनर्स हमें कॉल कर रहे थे शो के दौरान तो उनसे भी मैं कांटेक्ट करना चाहूंगी. भूषण प्रभु जी शो को सुन रहे हैं तो या भूषण प्रभु जी कॉल कर रहे थे. वो कह रहे हैं राजीव जी को उनके बर्थडे विश करने के लिए. तो एक और कॉल मुझे आ रही है तो उसे भी मैं लेना चाहूंगी. हेलो हेलो जी मीनल सिंह जी, स्वागत है आपका प्रोग्राम डेट विद द स्टेट में. जी थैंक यू ज्योति, थैंक यू सो मच जी. तो आप भी तेलंगाना से हैं? खुशी है कि आज आपने हमारा स्टेट लिया है. बिल्कुल, थैंक यू सो मच. काफी इन्फॉर्मेशन हमें मिली है अभी तक. तो जैसे मैंने देखा है श्रीकांत ज्योति सभी ने काफी अच्छी इन्फॉर्मेशन दी है जी. लेकिन एक बात है जो मैं कंटिन्यू करना चाहूंगी, जो श्रीकांत ने बताए थे अभी समा का सारा का समथिंग वो बता रहे थे. एग्जैक्टली मुझे उसका नाम नहीं पता, लेकिन इसमें ये होता है कि एक यात्रा है, मतलब यात्रा है मंदिर की, वहां पर लोग जो चढ़ाते हैं अपने जितना वेट होता है ना खुद का, खुद के वेट के हिसाब से उतने ही गुड़ को तुलाते हैं बराबर साइज में. ओके. और फिर वो गुड़ वहां पे चढ़ा के आते हैं. ओके. कितने भी अगर किलो अपना जितना भी होगा, चाहे 70, 80, 90, हाँ, जितना भी केजी होगा, 100 केजी हो तो वो 100 केजी चढ़ाएंगे. वेट हाँ 100 केजी से गुड़ चढ़ा के वो ऐसे रूल है वहाँ का. और बोनालू जो फेस्टिवल जो उन्होंने बताया था, वो बोनालू में एक होता है, एक बहुत पता नहीं हमने सुना यहाँ का रूल है, मतलब ऐसे बोलते हैं वो लोग कि माता को जब बलि चढ़ाते हैं ना तो उनके सामने एक राजदूत नाचा करता था, मतलब तब के टाइम में. तो आज भी मतलब उस टाइम से लेके आज तक ये प्रथा चली है यहाँ पर, आज भी एक राजदूत नाचते हुए पूरे रास्ते से जाता है बलि चढ़ाने के लिए. उस फेस्टिवल में जो बोनालू बता रहे थे, जो 20 डेज एक महीना पूरा सेलिब्रेट होता है, अलग अलग एरिया में अलग अलग दिन होता है, सैटरडे संडे मोस्टली संडे मंडे ऐसे होता है, संडे तो कम्पल्सरी होता है, और पूरे ऑल ओवर हैदराबाद में होता है कम्प्लीटली, मतलब ऑल ओवर तेलंगाना में होता है, लेकिन डिफरेंट डिफरेंट टाइम, एक टाइम पे नहीं. ओके. स्टार्ट ये इस फेस्टिवल की बिगिनिंग गोलकुंडा फोर्ट से होती है, फिर कंटिन्यू चलते चलते हर एक एरिया से गुजर के पूरे शहर को कवर करती है, मतलब. ओके. तो आप कुछ वहाँ के कल्चर के बारे में बताना चाहेंगे, या कुछ आप तो वहाँ पर रहते हैं तो आसपास का कुछ भी, वहाँ पर क्या माहौल रहता है, कैसे के लोग होते हैं, या कुछ भी अगर आप शेयर करना चाहेंगे तो. लोग काफी अच्छे होते हैं, काफी कोऑपरेटिव होते हैं, और यहाँ की जो मतलब हमने देखी है तेलंगाना में इसका खाने का बहुत आनंद है. क्या खाने का? आवाज आपकी क्लियर नहीं जी, दोबारा से बोलिए जी. राइस खाने का बहुत चलन है यहाँ पर. ओके. राइस लोग चपाती कम खाते हैं, राइस ज्यादा प्रेफर करते हैं, और डिफरेंट डिफरेंट करीज के साथ ये लोग राइस खाते हैं, मतलब. ओके. जैसे हम लोग, मैं जैसे कि राजस्थान से हूँ तो हम लोग करीज के साथ मोस्टली रोटी फुल्का प्रेफर करते हैं, लेकिन ये लोग जैसे शादी में भी चापास टाइप्स की करीज बनाएंगे, और उसके साथ ये लोग राइस भी चापास टाइप के बनाएंगे डिफरेंट.
ओके तो बाकी जो साउथ इंडियन डिशेज होती हैं जो उधर हमें तमिलनाडु या केरला या इधर मिलती हैं वो भी यहाँ पर फेमस है या कैसे है? हाँ हाँ, इडली डोसा ये सब कुछ यहाँ पर फेमस है, सेट डोसा, सेट इडली, डिफरेंट डिफरेंट टाइप से, मतलब होते वही चीज है लेकिन बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट नेम है यहाँ पर. पोंगल आलू समथिंग एक नेम है, एग्जैक्टली तो यही है, और ऐसे ऐसे करके. लेकिन हाँ, फेमस यहाँ पे वही है, यहाँ के मील्स भी काफी फेमस है, राइस काफी कंट्री में आता है, और मतलब एक राइस के साथ में कम से कम 10 टाइप की डिफरेंट डिफरेंट करी, दाल, सब्जी, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के मिलेंगे वो काफी फेमस है यहाँ पे. और जैसे मील्स में यहाँ पे पूरी नहीं आएगी, फलका नहीं आएगा, सिर्फ चावल ही आएगा. जैसे हम थाली सिस्टम जो होता है, अगर साउथ इंडियन थाली लोगे तो उसमें राइस ही आएगा. ओके, एक आधा फलका आजकल देने का वो हो गया, लेकिन ये है. और खाने यहाँ पर ना, जो मतलब हमारे जो नेबर्स है जो साउथ इंडियन से प्रॉपरली, वो लोग चटनी बहुत अच्छी बनाते हैं. नारियल की चटनी तो बहुत सुनी है. नहीं, और भी मतलब ये लोग बनाते हैं हरे धनिए की, पुदीने की, और पता नहीं लहसुन की, टमाटर की, डिफरेंट डिफरेंट टाइप की चटनी बनाते हैं. बहुत सारी वेराइटीज की चटनी बनाते हैं, और चटनी बहुत फेमस भी होती है यहाँ के लोगों की जो बनाते हैं. अलम चटनी बोलते हैं, अलम मतलब अदरक, अदरक होता है, तो अदरक की चटनी, लहसुन की चटनी, अलग अलग बनाते हैं. बहुत टेस्टी होती है वो सारी चटनी. Okay. और लोग भी बहुत अच्छे होते हैं, काफी कोऑपरेटिव होते हैं लोग भी, आसपास के सारे जितने भी लोग रहते हैं मतलब. और पहरावा तो ऑलमोस्ट सेम ही है, कोई मेजर डिफरेंट नहीं है. पट्टू चीरा यहाँ का फेमस है, तेलंगाना का. क्या है नाम दोबारा से बताइए? पट्टू, पट्टू चीरा बोलते हैं इसको. अच्छा, एक साड़ी होती होगी जी. हाँ हाँ, चीरा मतलब साड़ी होती है. इसमें एक बॉर्डर होती है, गोल्डन कलर की होती है, मतलब सेल्फ प्रिंटेड बॉर्डर होती है, जरी टाइप का वर्क होता है, सेल्फ गोल्डन गोल्डन चैन होती है, सेल्फ प्रिंटेड होती है. तो ये शुरुआत से मतलब, हालांकि नॉर्थ इंडियंस भी पहनते हैं ऐसी टाइप की साड़ी, लेकिन ये फेमस तेलंगाना से ही है. ओके, और शादी में ये लोग पट्टू चीरा, जैसे हम लोग शादी में घाघरा पहनते हैं, तो ये लोग शादी में पट्टू चीरा पहनते हैं. तो शादी का कोई ऐसा आपको कोई लगा कष्ट, कोई रिवाज, रीति रिवाज जो यहाँ पे अलग हो? अलग तो इन लोग, आपने अगर सुना होगा तो पता नहीं मुझे, लेकिन ना साउथ इंडिया में पैरों को हल्दी लगाने का एक रूल होता है. अच्छा. जो कि मतलब हम लोग तो जो हल्दी लगाते हैं वो तो डिफरेंट होती है ना, वो दिख के नहीं आती मतलब. लेकिन इन लोगों के जो पैर होते हैं वो येलो येलो दिख जाते हैं, वो येलो पैरों पे हल्दी लगाने. वैसे भी लगाते हैं नॉर्थ पोल शादी होंगी, वैसे कोई भी फेस्टिवल मतलब ये शगुन मानते हैं. जैसे हम कुमकुम लगाने को शगुन मानते हैं, तो पे हल्दी लगाने को ये लोग शगुन मानते हैं. और एक बात ये है कि डिफरेंट ये है कि यहाँ पे शादी जो होती है वो अर्ली मॉर्निंग में होती है, मॉर्निंग आवर्स में होती है, 5 बजे, 6 बजे, 7 बजे, 9 बजे, अर्ली मॉर्निंग आवर्स. हमारे यहाँ पर ज्यादातर रात को होती है या दोपहर को शादियाँ देखी हैं, सुबह की शादी यहाँ पर मॉर्निंग में होती है, और सेम डे डिनर होता है. ओके, तो रिसेप्शन डिनर होता है. हाँ, रिसेप्शन वो डिनर वो शाम को. हमारे अब मतलब नॉर्म अदर पार्ट में तो इतना कंपल्सरी नहीं होता, कोई करता भी है, शादी ही हमारे मेजर होती है, लेकिन इनके डिनर और मैरिज दोनों कंपल्सरी होता है. ओके, तो ये एक डिफरेंट है. एक और मेरे दिमाग में बात आ रही थी, मैं आपसे पूछना चाहूंगी, जैसे अगर हम लोग घूमने आए तेलंगाना, तो वहाँ पर मार्केट में सबसे ज्यादा फेमस क्या है जो वहाँ से कोई खरीद कर लेके जाना चाहे? यहाँ पे खरीदने के लिए हैदराबाद में तो लाड़ बाजार करके एक बहुत फेमस मार्केट है, चूड़ी का बाजार है वो, और ऑलमोस्ट जो भी आता है यहाँ से वो चूड़ियाँ खरीद के ले जाता है, क्योंकि वो डिफरेंट होती है थोड़ी. अच्छा, कांच की चूड़ियाँ होती है जो कि डिफरेंट डिफरेंट, मतलब कांच की भी ऐसी चूड़ी होती है कि वो ये कह नहीं सकता कि ये कांच की है, अगर हम देखोगे तो मेटल की ही लगेगी. ओके, तो थोड़ी सी लेकर मेरे लिए भेज दीजिए. जरूर. और ऐसे तो काफी आजकल सारे इंडिया में सब कुछ मिल जाता है, लेकिन यहाँ के मतलब यही सब कुछ फेमस है. बैंगल्स जो होती है आंध्र प्रदेश, तेलंगाना की, हैदराबाद की स्पेशली, वो बहुत फेमस है. हलीम जो उन्होंने बताई थी, और एक बात वो होती है, रमजान के महीने में एक महीने तक इतनी वो सेल लगी होती है, मतलब कि एक एरिया है चार मीनार मदीना करके यहाँ पे, जो कि हिस्टोरिकल प्लेस भी है, वहाँ पे करीबन 3 से 4 या 5 किलोमीटर ले लीजिए, एग्जीबिशन टाइप रोड पे सेल लगी होती है. ओके, और वो ऐसा एरिया है कि उस एरिया में अगर हम लोग
मतलब हाईली ट्रैफिक रहता है उस एरिया में उस वक्त रमजान के टाइम पे, और अर्ली मॉर्निंग 5 बजे तक दुकानें खुली रहती है. ओके. दुकानें ओपन होती है आफ्टरनून में. हाँ, रश होती है आफ्टरनून में, ओपन होती है 12-1 बजे के आसपास, और रात भर दुकानें खुली रहती है. सारी दुकानें, होटले, होटल्स, कपड़े की दुकानें, ज्वेलरी शॉप, सारी मतलब. तो वो एक महीना ऐसा होता है जैसे फेस्टिवल, वो रमजान तो होता ही है खैर, वो एक फेस्टिवल ही है, लेकिन शहर में भी फील होता है कि हाँ ये वाकई में कोई फेस्टिवल चल रहा है यहाँ पर. मतलब वो मौसम ही अलग होता है. हाँ, रात में. और हैदराबाद की एक स्पेशलिटी ये है कि आपको अगर आधी रात को भी कुछ खाने का मन करता है तो आपको रोड पे खाना मिल जाएगा. इडली डोसा तो आपको कहीं पर भी गर्मा गर्म मिलेगा आधी रात को भी, 2 बजे, 2:30 बजे, 3 बजे, कभी भी. काफी ऐसी प्लेसेस है यहाँ पर कि आपको मतलब जब जो खाना है आप जाके खा सकते हो. और एक एक बात और अच्छी है कि आप सेफ रहते हो यहाँ. सेफ जी हाँ, यहाँ पर ऐसे मतलब अभी तक आपको वो खतरा नहीं, कितनी रात हो रही है तो हम कैसे जाएं. रात को भी काफी मतलब ट्रैफिक आपको मिल जाती है 2-3 बजे के आसपास. ओके, बहुत सही है. तो और कुछ स्पेशल आपके पास हो वहाँ के कल्चर के बारे में या कुछ डिफरेंट आपके दिमाग में आ रहा हो तो जरूर शेयर कीजिए. कल्चर बहुत कुछ वैसे तो काफी कुछ. जी जी हाँ, वही काफी कुछ कवर हो गया वैसे तो, लेकिन हाँ बोला हमारे बताना चाहूंगी. जी, एक और लिसनर है, मैं उन्हें भी साथ में ही ले रही हूँ. जी जी, बोनालू जो बता रहे थे फ्लावर का बना होता है, उसके चारों तरफ अगर आपने सुना होगा कि हेलो आई थिंक किसी टेक्निकल इशू की वजह से इनकी कॉल हमारे तक नहीं पहुंच पा रही है. मैं इनसे कनेक्ट करने की कोशिश करती हूँ. कमल कुमार हमें कॉल कर रहे थे, मैं उन्हें भी कॉल पे लेने की कोशिश करूंगी. जी हाँ फ्रेंड्स, हमें हमारे लिसनर्स सुखबीर सिंह जी का मैसेज आ रहा है, वो कह रहे हैं नाइस प्रोग्राम, कैरी ऑन. जी आपका स्वागत है. और साथ ही में कमल कुमार जी हमें कॉल कर रहे थे और मीनल सिंघवी जी से हमारी बातचीत चल रही थी, तो इनसे मैं कॉल कनेक्ट करने की कोशिश करती हूँ. बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन इन्होंने हमारे साथ शेयर की है. और फ्रेंड्स, आप इस शो को सुनते रहिए क्योंकि मेरे पास आपके लिए बहुत सी इन्फॉर्मेशन है वहाँ के सेंसेस, और जो भी मैं लेकर आई हूँ आपके साथ शेयर करूंगी हमेशा की तरह. तो आई थिंक कोई नेटवर्क इश्यूज हैं. जी हाँ फ्रेंड्स, तो हमारे साथ एक और लिसनर कॉल पर है. हाँ, वेलकम बाला नगेंद्रन. गुड इवनिंग ज्योति, చాలా కాలమై మీరిని చూసి, మీరు ఎలా ఉన్నారు? హౌ ఆర్ యు? ఫైన్. అండ్ వాట్ వాస్ దట్? ఇట్స్ ఇన్ తెలుగు. ఇట్స్ బీన్ అ లాంగ్ టైం సిన్స్ ఐ మెట్ యు. ఐ వెరీ హ్యాపీ టు మీట్ యు. లైక్ చాలా కాలమై మీరిని చూసి, విచ్ మీన్స్ ఇట్స్ బీన్ అ లాంగ్ టైం సిన్స్ వి మెట్. ఓకే, దట్స్ గ్రేట్. సో యు నో తెలుగు యాస్ వెల్? కొంచెం కొంచెం. Okay, means as we all the exchangers like from Tamil Nadu, we used to send paniyaram to them, we used to receive gongura chutney from them. So okay. it's all the exchange of cultural values as we all share everything as they happen to be our neighborhood state. Okay. So initially it was a very good that the conversation between two Jyotis, we are able to see two Jyotis. it was a shock for me as well. Yeah, two Jyotis at once. This is the first time I have met two Jyotis at once. In case of Telangana, lately I had one information that is the government is trying to include one dance that is Parini Shiva Tandava. Okay. So that dance can be included, probably 90% it will be included as the official dance of Telangana, as
the people who live in the region of Telangana feel that due to the rise in the Andhra Pradesh oriented dance Kuchipudi, the Telangana's own dance, that Parini Shiva Tandava, which means the dance of warriors, has gone down without recognition. Hence, it has a wide range of thing. Like if we say it has 1,000 years of mandate in that dance. Okay. In at that period of Rani Rudrama Devi, it was in peak. People were playing that dance. Afterwards, it has gone down, and in 1975 it has begun again. So they want to give a life to that Parini Shiva Tandava. Probably we will have a news dance to study about while talking about Telangana. Okay. And another good information, probably, I feel, is the tree that they want to include. I'm not sure of that. If those can who are listening, if they know at surety, they can enlighten me. I heard like it is banyan, not okay. Neem. Actually, usually Andhra Pradesh tree, official tree, is neem. But okay. As soon as Telangana has been enacted, they want to have banyan tree because they have a specialty there. There is a place called Mehboob Nagar, where one banyan tree is there, which is 500 years old. Okay. So, it covers somewhat 3 acres or something under its shadow. More than 1,000 people can be accommodated under its shadow. So, they want to have that banyan tree as its, their official tree. Okay. And Have you ever... the state is newly established state, so that's why no complete information is there. These are all just... But one thing we have to make clear, these are all the things that have been tabled in the government that I am saying. Whether it will be officially approved or not, it's not the question, but the priority will be given to these two. Like, in case of dance, it will be Parini Shiva Tandava, and in case of tree, it will be banyan. Okay. In case of flower also, we heard a news like marigold. Marigold will be announced rather than water lily that is there as a flower of Andhra Pradesh. Yeah. In case of only that bird, they can have the same bird, as Telangana region also known for that bird during Dashara. Okay. If we speak about Telangana, the Telangana is already mentioned in Mahabharata, has a mentioned as Thilinga. It is a place of Thrilinga, like Kaleshwaram, that three places where Lord Shiva's three lingas have been located. And it is said like the people of Thilinga were fighting on behalf of Pandavas against Kauravas. So we can say, but historically speaking, when Satvahanas were began to rule, where they have come after Greece. If we say about invasion, the first person who invaded, we can say that Darius won from Greek. After Darius won, that Satvahanas have come. From the Satvahanas, the roots have formed. Kathiawas, many regions have come. Rashtrakutas, even Vijayanagara Empire was in Andhra Pradesh. But in case of Telangana, this is not a new, though it's a new state, this state is known to everybody. Like, we all have taken bath in Krishna River. We have all have visited Godavari River, the biggest river in the peninsula in India. So this is new in terms of name, but it's very good state. Perhaps we can say to visit as a director herself from Telangana. Okay, so one of our listener Khushi Negi, she's saying 2 RJs. Wow. Yeah, before also. No, I am just a participant in this, as you all are. I have been a constant listener to date with the state. I always love it's one of my favorite shows. So I can't be RJ here. This is not my cup of tea. So I would like to be excused from here. Soon I hope that you are going to explain all those states, all those related to literacy, that stuff, that's 66.5%. Yeah, yeah. You will never go wrong in that. That's why I also have not much information like I always have about other states, because this is newly created state. So whatever I have, I'll definitely share. So Final things are like the state assembly has bicameral, we have seen in Bihar or some other states. Even Andhra Pradesh has a bicameral, as you have chosen the first state bicameral state in your show. Yeah. And this also have 119 and 40
and it has 17 Lok Sabha constituencies. Yeah. So the chief minister, that KCR Chandrasekhar Rao, I've forgotten that K's explanation, that Kuntlalu, sorry for mispronouncing, you have to excuse me. KCR, probably he's doing a phenomenal job, as we all witnessing with open mouth, like after getting that new state, he's doing a very good job, that people are feeling. And they are planning to have a capital after 10 years. Now Hyderabad is playing as a residuary capital. Yeah. But both the states, yeah. Yeah, for both. But after 10 years, I think KCR has begun to design his own plan to have a state sooner than not than later. Because 10 years may be a deadline, but he want to have soon, I feel. So they have chosen that VGDM, that region, Vijayawada, Guntur, that specific region to be, which can be named as the new capital of Telangana. Okay. Another important last thing that we can say, is it has 3 national parks in Telangana region. Yeah. So just one is of in the Hyderabad. Great. Yeah. Yeah. And the catchment areas, while that's where the bifurcation has been opposed, because if Telangana is bifurcated, 79% of the Godavari catchment area and 69% of the Krishna catchment area will go to Telangana. Hence, the resources will be broken into pieces, because now see, NTPC has gone to Telangana. So these are the Nagarjuna Sagar project. That's a big projects that also in Telangana. Yeah, that's it. In case of demographic, that is 86% Hindus, 12.4 Muslims, 1.2 Christians, and 0.4 others. The official language is Telugu and Urdu. Okay, so that's okay. Thank you so much for sharing such important information. This phrase I'm saying to everyone. I know, as being the RJ as well, I have said this many a times while hosting show with Danish Saab, that transmission, thanks for calling, you sent a wonderful message to us. Yeah. That's not a new thing. However, if you say so, that's a new thing, as you are saying in Date with the States. Keep doing, it's wonderful. Let me sit and listen now. Okay, thank you so much. Yeah, namaskaramu. Namaskar. जी हैं फ्रेंड्स, हमारे डायरेक्टर मैम भी हमारे साथ कॉल में थे, तो उनके साथ कॉल डिस्कनेक्ट हो गई थी, तो उनसे मैं दोबारा कॉल कनेक्ट करने की कोशिश करूंगी. जी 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 आवाज आ रही है मेरी आपको? या बिल्कुल आ रही है. ड्यू टू नेटवर्क इशू आई एम नॉट एबल टू टॉक एट दैट टाइम. नो प्रॉब्लम. सो अब जो इन्फॉर्मेशन बची थी तेलंगाना के बारे में, वो आप हमें बताइए. जी मैं ये बता रही थी कि जो फ्लोरा फेस्टिवल, जो तेलंगाना का ये बदकमा का जो फेस्टिवल था, उसमें फ्लावर से एक कोन जैसे बनाया जाता है, और जैसे कि गरबा होता है उसी टाइप का एक डांस होता है यहाँ पे, तालियों से हाथों को फिरा के ऐसे, तो वो उसके सर्कल में यहाँ पर किया जाता है. ओके. तो पहले तो ये एक मतलब इतना हाई लेवल पे सेलिब्रेट नहीं किया जाता था, लेकिन इस बार जो सेलिब्रेट किया है वो काफी हाई लेवल पे किया गया है. स्पेशली सीएम भी इसमें इन्वॉल्व थे, पूरे केसीआर भी पूरी तरह से इन्वॉल्व थे इन सारे मतलब 9 दिन के पूरे फेस्टिवल में. और इस बार से मतलब इसको तेलंगाना फेस्टिवल के नाम से डिक्लेयर कर दिया गया सीएम की तरफ. ओके. ये फेस्टिवल का नाम दोबारा से बताएंगे प्लीज. बदकम्मा फेस्टिवल इसे बोलते हैं, जो कि नवरात्रि में होते हैं पूरे 9 दिन. इसे एक टाइप से गरबा ही होता है, लेकिन ये बदकम्मा का नाम है. जैसे गरबा गुजरात का नाम है, तो ये तेलंगाना का नाम है. जी तो आजकल यहाँ पे माता की मूर्ति वगैरह भी बिठाई जाती है, तो ऐसे. ओके. और तो बिरयानी यहाँ की बहुत फेमस है, ऑल ओवर वर्ल्ड में हैदराबादी बिरयानी. हैदराबादी बिरयानी तो बिल्कुल. जी. और चार मीनार जो की हिस्टोरिकल प्लेस भी है यहाँ, मतलब अजूबों में है शायद, आई डोंट नो दैट, लेकिन ये 400 साल से भी पुराना है, 460 ऐसे कुछ साल से भी पुराना है. पहले ये बीच में लोग सुसाइड कर लिया करते थे, तो इसको बंद कर दिया गया था,
लेकिन अब दोबारा इसमें हम ऊपर जाके देख सकते हैं इस मतलब इमारत में. ओके बहुत सी इमारतें हैं वहाँ पर. अभी एक लिसनर आए थे, उन्होंने बताया था, काफी कुछ बता दिया था मुझे, अब भूल भी गया. शो को दोबारा सुनना पड़ेगा. यहाँ पर शूटिंग के लिए काफी देखने लायक भी है वो, काफी अच्छी भी है मतलब, और बाकी घूमने लायक और भी काफी प्लेसेस है आसपास के एरिया में. कर्नाटक बिल्कुल टच होता है तो बीदर है कर्नाटक के, तो एकदम टच में है बिल्कुल. जैसे ही क्रॉस करेंगे बॉर्डर में बीदर ही आएगा फर्स्ट, तो नर्सिंग टेम्पल बहुत फेमस है वो. तो बासर बीदर ऐसे काफी सराउंडिंग में काफी टेम्पल्स, सरस्वती टेम्पल्स है जो मतलब अदर स्टेट्स है लेकिन फिर भी ऐसा लगता है हमारे स्टेट मतलब तेलंगाना से ही है. कर जी बिल्कुल, अभी अभी अलग हुआ है तो अभी फेमिलियर नहीं हुए. नहीं आंध्र प्रदेश से भी नहीं, कर्नाटक से, महाराष्ट्र से टच होके भी है. ओके उधर के भी. ओके, जी जी बिल्कुल, जैसे बॉर्डर ही है एकदम. ओके ओके सो थैंक यू. और जी यहाँ सारे रिलीजन के लोग यहाँ पर है और सब सब मिलजुल के भी रहते हैं. बिल्कुल, ये पूरे भारत की खासियत है, सेक्युलर स्टेट है तो डेफिनेटली मिलकर रहना भी चाहिए. जी अच्छा भी लगता है ऐसे. अब हम लोग तो नॉर्थ इंडियन मतलब मैं तो राजस्थान से हूँ, वहां से भी आई हूँ, तो अब अगर मुझे राजस्थान में रहने को बोलेंगे तो शायद मेरे लिए अनकंफर्टेबल होगा, क्योंकि अच्छा है, अच्छा स्टेट है काफी. और ये भी मैं बताना चाहूंगी जाते जाते कि जो यहाँ के चीफ मिनिस्टर है KCR, ये भी काफी अच्छा काम कर रहे हैं अभी तक जो हमने देखा है. जब ये बदकमा चल रहे थे तो जिस तरीके से उन्होंने सिटी को डेकोरेट किया था एंड जो भी मतलब रिस्पॉन्सिबिलिटी नीटनेस वगैरह जो रखा था, एक 8 दिन के लिए ऐसा लग रहा था जैसे हम सिंगापुर पहुंच गए. इतनी खूबसूरत तरीके से उन्होंने पूरे शहर को सजाया था. कम से कम ऐसे कहा जाता है पेपर्स में ऐसे आया था कि 100 करोड़ के ऊपर उन्होंने मतलब नहीं सॉरी 10 करोड़ के आसपास उन्होंने इस सेलिब्रेशन के लिए लगाया था. ओके तो यहाँ और काम भी काफी अच्छा कर रहे हैं, डिसेबल्स के लिए भी काफी अच्छा सुना है कि अच्छा कर रहे हैं मतलब. अभी तक तो जो रिजल्ट है जो हमने पढ़ा है पेपर्स में, न्यूज पेपर्स में, मीडिया के जरिए और जो हम देख पा रहे हैं थोड़ा बहुत, वो भी काफी अच्छा है मतलब रिजल्ट. तो यही से पता चलता है कि आपके नए बने CM जो हैं उनसे लोग सेटिस्फाई हैं. जी हाँ, जब पहली बार जब नया नया मतलब ये CM की पोस्ट आए थे तो लोगों का मानना था कि मतलब तजुर्बा नहीं है, तो एक वो होता है ना डर होता है, जब हम भी कहीं नई जगह पे जाते हैं हमें खुद को डर होता है कि भाई क्या होगा क्या नहीं होगा. लेकिन जब यहाँ पे भी लोगों का ये था कि भाई इसको एक्सपीरियंस नहीं है तो पता नहीं, लेकिन अभी तक जो काम किया है हाँ आसपास के लोग भी बोलते हैं और पेपर्स में भी काफी आता है कि दे ऑल आर सेटिस्फाइड विद हिम अभी तक को. और एजुकेशन में हर फील्ड में मतलब बच्चों के लिए भी जैसे कि यहाँ पे एक रूल बनाया गया था कि अगर ड्राइवर स्कूल के बच्चों के ड्राइवर अगर इनकेस ड्रिंक करते हुए पकड़े गए तो उनका लाइसेंस हमेशा के लिए रद्द कर लिया जाएगा. तो ऐसे छोटी छोटी बातें भी उन्होंने काफी ध्यान रख के अभी तक मेंटेन कर रहे हैं. ओके. और डिसेबल लोगों के लिए भी अभी नए रूल बन रहे हैं और उन्होंने टाइमिंग दिया है 15 नवंबर तक, तो सर्वे भी चल रहा है. पहले उन्होंने नॉर्मल लोगों का सर्वे किया था आम मतलब आम पॉपुलेशन का, अब वो सर्वे कर रहे हैं डिसेबल लोगों के लिए और कहते हैं कि वो जरूर कुछ ना कुछ करेंगे. तो अब देखिए. और जाते थे मैं कहना चाहूंगी सभी लिसनर्स को कि आप विजिट करिए एक बार तेलंगाना, और नॉट ओनली तेलंगाना सारे स्टेट में विजिट करिए. और हाँ, एरोप्लेन के आवाज से मुझे याद आई कि यहाँ पे एयर ट्रेनिंग भी होती है मतलब, जो कि शायद इंडिया में हैदराबाद में ही दी जाती है. ओके एयरफोर्स ट्रेनिंग. ओके दैट्स ग्रेट. सो थैंक यू सो मच, आपने बहुत इन्फॉर्मेशन हमारे साथ शेयर की है. वहां से थे आपको तो बिल्कुल आना ही था. आपको मैंने छोड़ना नहीं था. नहीं मुझे खुद को भी आना था, वेट भी था मुझे. हालांकि मैं इतनी ज्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं दे पाई लेकिन फिर भी आप आइए आपको खुद पता लगेगा कि सारे स्टेट बहुत खूबसूरत होते हैं. और आजकल तो डेट विद द स्टेट का मुझे बहुत खुशी होती है. हमारे कई लिसनर्स स्पेशलिस्ट का आर्काइव रिक्वेस्ट करते हैं और इसलिए करते हैं क्योंकि उन्होंने वो स्टेट घूमने जाना होता है और वो सोचते हैं कि पहले उसकी इन्फॉर्मेशन इकट्ठी कर ली जाए. तो ये इस शो की बहुत मैं मानती हूँ कि ये सक्सेसफुल है. जी हाँ बिल्कुल सक्सेसफुल है. और जाते जाते मैं लिसनर्स को कहना चाहूंगी एक बार हैदराबाद आओ और कुछ भी ना करो लेकिन यहाँ के कराची बिस्किट जरूर खा के जाना. क्या कौन से बिस्किट्स?
कराची बिस्किट यहाँ के फेमस है जो कि ओके सिर्फ और सिर्फ हैदराबाद में ही मिलते हैं, तो ओके ये जरूर लेके जाना अपने रिलेटिव्स के लिए और खा के जाना, सच में काफी टेस्टी होते हैं। ओके जरूर ओके चलो थैंक यू सो मच फॉर कॉलिंग मी, थैंक यू ज्योति, थैंक यू सो मच। ओके जी हाँ फ्रेंड्स, तो आज हम तेलंगाना के बारे में बात कर रहे थे, बहुत से लिसनर्स ने हमें ज्वाइन किया और हमारी डायरेक्टर मीनल सिंघवी जी हमसे अभी बात कर रही थी। जी हाँ फ्रेंड्स, तो अब थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन की तरफ मैं आपको ले चलूं जो मेरे पास है। जी कमल कुमार जी हमें मैसेज कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि नेटवर्क इश्यूज की वजह से वो हमें ज्वाइन नहीं कर पाए थे, तो कोई इन्फॉर्मेशन हमारे साथ शेयर करना चाहते थे। ओके श्योर, नो प्रॉब्लम, यू कैन ट्राई नेक्स्ट टाइम। सो फ्रेंड्स, जैसे कि आप जानते हैं तेलंगाना साउथ में है भारत के, जो कि 2 जून 2014 को एस्टेब्लिश हुआ था, आंध्र प्रदेश से ये बाइफरकेट हुआ था। और इसके बॉर्डर्स की अगर हम बात करें तो उड़ीसा और छत्तीसगढ़ जो है वो इसके नॉर्थ में है, महाराष्ट्र और कर्नाटका इसके वेस्ट में है, आंध्र प्रदेश है इसके साउथ और ईस्ट एरिया में इसका बॉर्डर है। और इसकी जो कैपिटल है आप सभी जानते हैं 10 वर्षों के लिए हैदराबाद है, जो कि आंध्र प्रदेश की भी है। तो अब इसकी लिटरेसी रेट की बात तो खैर हो ही चुकी है, 66.5% यहाँ का लिटरेसी रेट है। अब इसके एरिया की अगर हम बात करें, क्षेत्रफल जो है इसका लगभग 1,14,840 स्क्वायर किलोमीटर, 1,14,840 स्क्वायर किलोमीटर यहाँ का एरिया है टोटल एरिया। एरिया के जो रैंक है वो है 12th, 12वें नंबर पर है एरिया के हिसाब से तेलंगाना। अब पॉपुलेशन की बात करें, जनसंख्या की बात करें, तो लगभग 3.5 करोड़ यानी 3.5 करोड़ तक की जनसंख्या यहाँ पर रहती है। और जनसंख्या के आधार पर भी इसका जो रैंक है, रैंक ऑन द बेसिस ऑफ पॉपुलेशन इज ऑल्सो 12, 12वां रैंक है इसका पॉपुलेशन के आधार पर और साथ ही में एरिया के आधार पर। हमारे एक लिसनर हमें कॉल कर रहे हैं, मैं उन्हें ले लेती हूँ, उसके बाद बाकी की इन्फॉर्मेशन आप सबके साथ शेयर करूंगी। जी कमल कुमार जी हमसे बात करना चाहते हैं। आई थिंक कोई नेटवर्क इशू है जिसकी वजह से वो हमसे कनेक्ट नहीं कर पा रहे हैं, तो मैं इनसे कोशिश करूंगी अभी शो को, बहुत थोड़ा समय रह गया है फिर भी। जी जो इन्फॉर्मेशन मैं आपसे शेयर कर रही थी उस पर आते हैं। एरिया रैंक मैंने आपको बताया है 12वां है और पॉपुलेशन के बेस पर भी इसका रैंक 12वां है। डेंसिटी यहाँ पर 310 पर स्क्वायर किलोमीटर की है। लिटरेसी रेट तो आई थिंक 2-3 बार जिक्र हो चुका है, 66.5%, तो इम्प्रूवमेंट तो हर जगह जारी है, हर स्टेट में अपने अपने लेवल पर। ISO कोड जो कि मैं हमेशा आपको बताती हूँ, वो इस स्टेट के लिए अभी असाइन नहीं किया गया है क्योंकि अभी बनी स्टेट है, तो अभी इसके लिए असाइन नहीं किया गया है। इस स्टेट की का एक एंथम है जो कि है जया जया हे तेलंगाना, तेलंगाना जननी जया केथनम, ये यहाँ का एक एंथम है। जी तो जैसे कि आप जानते हैं ये स्टेट आंध्र प्रदेश से अलग हुई थी, बाइफरकेट हुई थी, तो इसकी थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन मैं आपको बता दूं। 30 जुलाई 2013 को एक कांग्रेस की वर्किंग कमेटी ने मिलकर कांग्रेस की वर्किंग कमेटी ने एक रेजोल्यूशन पास किया था जिसमें उन्होंने रिकमेंड किया था कि तेलंगाना एक सेपरेट स्टेट बन जानी चाहिए। तो
काफी स्टेजेस को पार करते हुए जो बिल था वो पार्लियामेंट में रखा गया और फरवरी 2014 में आंध्र प्रदेश रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 2014 बिल जो था वो पार्लियामेंट में तेलंगाना को अलग स्टेट बनाने के लिए साथ ही में 10 डिस्ट्रिक्ट्स को लेकर ये पास हो गया था. तो ये बिल जो है ये प्रेसिडेंट की भी इसे मंजूरी मिल गई और गजेट में जो था ये 1 मार्च 2014 को पब्लिश हो गया था. तो इसी तरह से जो स्टेट ऑफ तेलंगाना है ऑफिशियली 2 जून 2014 को ये एक नई स्टेट बन गई थी. इसकी ऑफिशियल लैंग्वेज तेलुगु और साथ ही में उर्दू भी है, दो ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं. टूरिज्म के बारे में बहुत कुछ हमने हमारे लिसनर्स के साथ बातचीत की है और यहाँ पर राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी है. जो कि शमशाबाद में है और ये इंटरनेशनल एयरपोर्ट है और साथ ही में 3 नेशनल पार्क्स हैं. एक है कसूरेडी नेशनल पार्क है जो कि हैदराबाद में है और जो महावीर वनस्थली नेशनल पार्क है. आई थिंक मैं प्रोनंसिएशन अगर गलत कर रही हूँ तो मुझे माफ कीजिएगा. और तीसरा जो नेशनल पार्क है इसे प्रोनंस करना मुझे मुश्किल लग रहा है, मरुगवानी नेशनल पार्क है जो कि रंगारेडी डिस्ट्रिक्ट में है. और यहाँ की जो इकोनॉमी है वो भारत जिस चीज से जाना जाता है एग्रीकल्चर पर ही बेस्ड है. यहाँ पर 2 नदियां बहती हैं जो कि यहाँ पर सिंचाई का साधन बनती हैं, गोदावरी और कृष्णा, 2 नदियां यहाँ पर बहती हैं और पूरे स्टेट में बहती हैं. और चावल, कॉटन, मैंगो, तंबाकू यहाँ के लोकल जो क्रॉप्स हैं. और साथ ही में आजकल देखा गया यहाँ पर जो वेजिटेबल ऑयल के लिए भी क्रॉप्स की प्रोडक्शन होती है जैसे कि सनफ्लावर, पीनट्स और इस तरह की चीजें. यहाँ पर मल्टी स्टेट इरिगेशन प्रोजेक्ट्स में है जैसे कि बाला नगेंद्र ने भी शेयर किया था. गोदावरी रिवर बेसिन है और एक नगरजुना सागर डैम भी है यहाँ पर. तो ये इरिगेशन प्रोजेक्ट्स यहाँ पर लगाए गए हैं सिंचाई के लिए. अब मैं रिपीट कर देती हूँ, गवर्नर और सीएम यहाँ के ESL नरसिम्हा जो है वो यहाँ के गवर्नर है और चीफ मिनिस्टर जो कि हैं कल्वकुंतला राव चंद्रशेखर राव सॉरी कल्वकुंतला चंद्रशेखर राव जो हैं TRS से हैं वो यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं. और लेजिस्लेचर बाय कैमलर है जो कि 119+40 सीट्स हैं यहाँ पर. लोकसभा में इसकी 17 सीट्स हैं, 17 सीट्स. हाई कोर्ट हैदराबाद में है. ये कुछ इन्फॉर्मेशन है मेरे पास तेलंगाना के बारे में जो कि मैंने आप सबके साथ शेयर की. तो फ्रेंड्स आपको शो कैसा लगा जरूर बताइए. अगले सप्ताह मैं किसी और स्टेट के साथ हाजिर होंगी प्रोग्राम डेट विद द स्टेट में. तो जैसे कि आज इंक्लूडिंग नेशनल टेरिटरीज और आई मीन स्टेट्स हमारा आज आई थिंक 25वां शो है. तो बाकी की बची स्टेट्स और जो नेशनल टेरिटरीज हैं उसके बारे में हम बात करेंगे आगे के शोज में. तो आप इस शो में आते रहिए. जिस भी स्टेट के बारे में आपके पास इन्फॉर्मेशन हो आप हमारी फेसबुक के ग्रुप में और फेसबुक के पेज जो कि है रेडियो उड़ान
फेसबुक के सर्च में आप सर्च कीजिए, उसे ज्वाइन कीजिए, आपको अपडेट्स मिलती रहेंगी। और साथ ही में अगर आप कोई और क्वेरी आपकी है रेडियो उड़ान से संबंधित, तो आप हमारी मेल एड्रेस mail@radioudaan.com पर मेल कर सकते हैं। साथ ही में हमारे किसी भी शो को फीडबैक दे सकते हैं हमारी वेबसाइट पर। और अगर आप कोई भी शो मिस कर देते हैं बाय चांस, वैसे तो मैं कहूंगी मिस ना ही कीजिएगा, लाइव सुनने की कोशिश कीजिएगा और हमें फीडबैक देते रहिएगा। अगर आप बाय चांस मिस कर देते हैं तो आप हमारी वेबसाइट पर आर्काइव रिक्वेस्ट कर सकते हैं, वो फॉर्म फिल कर सकते हैं, छोटा सा फॉर्म है, तो आपको शो मिल जाएगा। खुशी नेगी जी हमें बता रहे हैं, कह रही हैं वेरी नाइस शो, थैंक यू सो मच। जी तो जिन लिसनर्स से आज हम नेटवर्क इश्यूज की वजह से कनेक्ट नहीं कर पाए, तो उनसे मैं माफी चाहूंगी और उन्हें कहूंगी कि अगले शो में आप जरूर आइएगा और इस शो का हिस्सा बनिएगा। और जिन लिसनर्स ने हमें ज्वाइन किया और हमें सुना, उन सबका भी शुक्रिया। इस तरह से सुनते रहिए और इस शो का हिस्सा बनते रहिए। अब जाते जाते एक और तेलुगु गीत मैं आपको सुनाना चाहूंगी, जो कि हर फेस्टिवल में आपको सुनने को मिलेगा वहां पर। तो एंजॉय कीजिए तेलुगु गीत और मुझे यानी ज्योति मलिक को दीजिए इजाजत। गुड नाइट, शुभ रात्रि, नमस्कार। मायादारी मैं सम्मो मैं सम्मा मनम मैं सारो बोलावे मैं सम्मा।